नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वी केयर चैनल में। जैसा कि आप सब जानते हैं, सर्दी का मौसम चल रहा है। सर्दी के आते ही सभी घरों में खांसी और जुकाम होना आम सी बात है। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे घरेलू और आसान उपचारों के बारे में जिससे सर्दी और खांसी से बहुत जल्दी आराम मिलता है। 1 चम्मच अदरक के रस में 1 चम्मच शहद का रस, 2 चुटकी काली मिर्च, 2 चुटकी लौंग पाउडर को मिलाकर दिन में 3-4 बार इसका सेवन करने से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाती है। 1 चम्मच शहद में 2 चुटकी काली मिर्च के पाउडर को मिलाकर दिन में 3-4 बार खाएं। इससे जुकाम में तुरंत राहत मिलेगी और गले की खराश भी ठीक हो जाएगी। 1 कप पानी में 4-5 तुलसी की पत्तियों को उबालकर किसी साफ शीशे की बोतल में छान कर रख लें और इसका सेवन दिन में 3-4 बार करें। इससे आपको जुकाम में बहुत राहत मिलेगी। 3-4 लौंग को तवे के ऊपर भून लें, फिर उसे पीसकर दूध में डाल लें और रात को सोने से पहले इस दूध को पीने से खांसी जुकाम में राहत मिलेगी और रात को अच्छे से नींद आएगी और खांसी की वजह से नींद नहीं खुलेगी। अमरूद के थोड़े से ताजा कोमल पत्ते लगभग 4-5 गिलास पानी में उबालें जब तक कि पानी आधा ना हो जाए। फिर उस पानी को छान लें और उसमें गुड़ की शक्कर या गुड़ मिलाकर पीने से खांसी और जुकाम में बहुत आराम मिलता है। जुकाम के कारण अगर नाक बंद हो तो कपूर सूंघने से भी बंद नाक खुल जाती है। तो दोस्तों, अगर आपकी खांसी में ये उपाय करने के बाद भी आराम नहीं पड़ रहा है तो आप तुरंत किसी अच्छे डॉक्टर से अपनी जांच जरूर कराएं। तो दोस्तों, यह थे सर्दी और जुकाम से बचने के बहुत ही आसान और घरेलू उपचार जिनको हम घर पर आसानी से कर सकते हैं और खांसी और जुकाम से राहत पा सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको हमारे वीडियो में बताए गए उपचार पसंद आए होंगे। तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी जरूर करें, जिससे कि हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। इसके लिए बेल वाले आइकन को जरूर दबाएं। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।